आज हम बात करेंगे अस्थाकाइन डीएक्स सीरप के बारे में, जिसमें कंटेंट्स जो होता है डेक्स्ट्रोमेथ्रोपेन हाइड्रोक्लोराइड आईपी 15 mg, क्लोरफेनरामाइन मेलीट आईपी 2 mg और फेनिलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड आईपी 5 mg होता है। अब बात करते हैं किस काम में आती है। इसका प्रयोग सूखी खांसी में किया जाता है और इसका उपयोग 15 साल के लिए 10-10 ml सुबह दोपहर शाम होता है और ये मात्र 102 रुपये की किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी। आपसे निवेदन है कि इसका उपयोग डॉक्टर की सलाह अनुसार ही करें।